श्री पतंगराव कदम पूर्व मंत्री, मणिपुर से श्री एम इबोबी सिंह पूर्व अध्यक्ष, श्री रेशाम के सिंह पूर्व सांसद, मेघालय से श्री PR केंद्रीय पूर्व केंद्रीय मंत्री, श्री फ्राइडे लिंडो पूर्व प्रदेश अध्यक्ष, उड़ीसा से जानकी वल्लभ पटनायक पूर्व मुख्यमंत्री, पंजाब से बलराम जाखड़ पूर्व सांसद और लोकसभा के पूर्व अध्यक्ष, सरदार संतोष सिंह रंधावा पूर्व अध्यक्ष प्रदेश कांग्रेस कमेटी, राजस्थान से भुवनेश्वर चतुर्वेदी पूर्व मंत्री, परशुराम मदेरणा पूर्व प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष, तमिलनाडु डॉक्टर वल्लभ पेरुमाल पूर्व सांसद और P शिवशंकर पूर्व सांसद आंध्र प्रदेश से, सिक्किम से नर बहादुर भंडारी पूर्व मुख्यमंत्री, उत्तर प्रदेश से